मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी गाड़ी का जो सल्फ है वो सही नहीं है? अगर सल्फ मारने के दौरान गाड़ी के बदबू आ रही है सल्फ की तरफ से, तो सल्फ में प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा अगर क्लिकिंग नॉइस आती है तब भी सल्फ में मसला हो सकता है। अगर इंजन जो है वो आहिस्ता से घूम रहा है, यानी कि सल्फ उसको आहिस्ता से घुमा रहा है, तब भी इसमें ये मसला हो सकता है। इसके अलावा अगर सल्फ बिल्कुल काम नहीं कर रहा तो तब भी इसमें मसला हो सकता है। आप अपनी गाड़ी को किसी एक्सपर्ट बंदे को चेक करवा सकते हैं। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।